एक फौजी छुट्टी पर घर आया हुआ था। वो अपने प्यारे कुत्ते के साथ वीडियो गेम खेल रहा था। वीडियो गेम डॉग फेस। तभी अचानक फोन बजा। अफसरों का कॉल था, बॉर्डर पर दुश्मनों ने हमला कर दिया है। फौजी ने बिना एक पल गवाए यूनिफॉर्म पहनी और ट्रक में बैठ गया। Articulated lorry dashing away. लेकिन कुत्ता पीछे पीछे भागता आया। वो भी साथ जाने की जिद करने लगा। फौजी मुस्कुराया, चल मेरे साथ, तू भी चल। जैसे ही दोनों बॉर्डर पहुंचे, फौजी ने अपनी बंदूक उठाई और दुश्मनों पर फायर शुरू किया। फायर collision। लेकिन तभी एक गोली फौजी की बाह में लगी। वो जमीन पर गिर पड़ा। Broken heart। कुत्ता दौड़कर आया, फौजी को पत्थर के पीछे बैठाया, पट्टी बांधी और खुद मोर्चा संभाल लिया। ड्रॉप ऑफ ब्लड डॉग फेस। उसने बहादुरी से सब दुश्मनों को हरा दिया। चारों तरफ सन्नाटा था। कुत्ता फौजी के पास आया और चुपचाप रोने लगा। क्राइंग फेस। क्योंकि उसने जीत तो ली थी, पर किसी ने उस वीडियो को लाइक नहीं किया था। ब्रोकन हार्ट।